होश में आओ। अरे अरे टुन्नू तो दरवाजा बंद कर गया है। अरे ये आग कैसे लग गई? घोंसला जल रहा है, कोई तो बचाओ। टुन्नू घोंसले को आग लगाकर रोता हुआ चला जाता है। आग की लपटों में बंटी कबूतर टूनी चिड़िया की चीखें दब जाती हैं। उन्हें अपने किए की सजा मिल चुकी थी। वहीं टुन्नू अपनी बेटी टुनटुनी चिड़िया की यादों के साथ मरने के लिए उसी जंगल की ओर चल पड़ता है। तभी उसे टुनटुनी चिड़िया हरी तोती के साथ नजर आती है। टुन्नू उसे देखकर बहुत खुश होता है। फिर टुन्नू चिड़िया सारी बात टुनटुनी चिड़िया को बताता है। फिर सभी खुश